Hello dear students, so today we are going to start with lesson number 9 in science 2, that is social health. Now students, health ke baare mein to hum sabko pata hai. Health matlab not having any disease, and it's not only not having any disease, it means mentally and physically you should be fit and fine. Matlab koi disease nahi hai, matlab aap healthy ho? Nahi, sometimes it can be like that ke hame koi disease to nahi hai, but mentally hum stressed hai, pareshani hai. Due to some of the other reason, okay? Due to which then, all of a sudden we get some bodily disorder such as heart attack आ गया, paralysis हो गया, right? तो means, अगर आप physically तो fit है ही, लेकिन mentally भी fit होने चाहिए, then and then only you are called healthy, okay? But इस chapter में, healthy होने के लिए, एक और factor जरूरी है, that is called social health. मतलब physically you should be fit, mentally you should be fit, and you should be fit socially also. Then and then only you are called a healthy person. So social health matlab kya? Let us start with it. So point number one we'll discuss, that is definition of social health. Now, the ability of a person to establish good relationship with others is called social health. So I repeat, ability of a person to have a good relationship with others is called social health. Means, for example, if you take an example of any gunda type of person in your area. Maybe we are not living in such area, but still, कोई बहुत ही झगड़ालू टाइप का है, quarrelsome बोलते हैं उसको. Quarrelsome मतलब हमेशा झगड़ते रहते हैं. सामने वाला स्माइल भी करे तो भी गुस्से से देखते रहते हैं. तो ऐसे लोगों के साथ कोई रिलेशन मेंटेन करता है क्या? मतलब नेबर्स छोड़ो, रिलेटिव छोड़ो, घर वाले भी ऐसे लोगों से परेशान होते. मीन्स उसके रिलेशनशिप विद अदर पीपल. नाउ अदर मीन्स इट कैन बी योर फैमिली, इट कैन बी योर फ्रेंड्स, इट कैन बी योर नेबर्स, इट कैन बी योर रिलेटिव्स. ओके, तो आप जब किसी के साथ अच्छे से रिलेशंस मेंटेन करते हो, ऑब्वियसली यू स्टे हैप्पी, यू स्टे हेल्दी. सिंपल है, तुम हर किसी के साथ झगड़ा ही करते बैठोगे तो मींस वन, ऑब्वियसली वी आर नॉट सेल्फ सफिशिएंट, हम अकेले जी नहीं पाते. वी नीड पीपल अराउंड अस बिकॉज देर आर मेनी सिचुएशंस इन विच वी नीड हेल्प. और हेल्प मीन्स वी नीड एटलीस्ट व्हाट वी से, सिर्फ हेल्प ही नहीं, मतलब शेयर करने के लिए, किसी के साथ टाइम बिताने के लिए वी नीड सम ऑफ द अदर पर्सन. सो इफ यू हैव गुड रिलेशनशिप विद अदर्स, इट मीन्स वी हैव अ गुड सोशल हेल्थ, राइट? सो आई होप यू अंडरस्टूड द डेफिनेशन. द सेकेंड पॉइंट, विच फैक्टर्स अफेक्ट्स द सोशल हेल्थ और विच फैक्टर्स आर नेसेसरी फॉर द हैविंग गुड सोशल हेल्थ. तो सबसे पहला फैक्टर आई एम राइटिंग हियर, ट्रस्ट. यू शुड हैव ट्रस्ट ऑन अदर्स, राइट? आप अगर जब तक दूसरे पे भरोसा नहीं करोगे, तब तक आप उसके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप मेंटेन नहीं कर पाओगे, राइट? हर किसी पे डाउट लेते बैठोगे तो यू विल बी नॉट इन गुड रिलेशनशिप विद एनीवन. सो यू शुड हैव अ ट्रस्ट. वन मोर थिंग, वी शुड हैव ट्रस्ट ऑन अ सेफ पर्सन ओनली, दैट इज ऑल्सो अनदर पार्ट, बट स्टिल. सेकेंड, वी शुड लिव इन अ गुड सोसाइटी. Yes, means in which society we are living. अगर हमारे सोसाइटी के आजू बाजू फॉर एग्जाम्पल स्लम एरियाज है, आई एम नॉट ब्लेमिंग, आई एम नॉट सेइंग कि स्लम एरियाज में सब बुरे ही होते, बट स्टिल मेजोरिटी होता है वैसे. तो इफ यू आर सराउंडेड विद स्लम एरियाज, वो बार बार झगड़ते रहते हैं, गंदी गंदी गालियां देते रहते हैं, इट हैपेंस. इफ यू आर लिविंग इन सच सोसाइटी, देन ऑटोमेटिकली यू ट्राई टू रिमेन अवे फ्रॉम सच पीपल. ऑब्वियसली ऐसे लोगों के साथ कोई रिलेशन मेंटेन करने नहीं जाएगा, एंड हमारी सोशल हेल्थ ऑटोमेटिकली डिस्टर्ब हो जाती है. ओके, then are you having the good facilities, like are you having gardens, are you having playgrounds near the areas where you live? Gardens, playgrounds se kya hota hai? See, obviously gardens and playgrounds, these are such factor which helps to maintain a very good social health. Kyunki jab hum garden mein jate hain, playgrounds pe jate hain, hamare logo se pehchan hoti hai, like automatically friendship ho jati hai. Means we are building up good relationship with others, and ultimately we are developing good social health. Apart from that, the facilities like toilets,
ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स, मतलब आप जहां पे रहते हो, सपोज यू आर स्टेइंग वेरी फार इन अ रिमोट विलेज आप रह रहे हो, तो अचानक से कुछ जरूरत पड़ गई तो व्हीकल्स अवेलेबल नहीं है, हाउ यू ट्रैवल सो लॉन्ग, इवन यू शुड हैव गुड क्लीनिनेस हैबिट्स एंड ऑल, सो ऑटोमेटिकली योर रिलेशनशिप्स बिकम्स गुड. अगर आप किसी ऐसे एरिया में रह रहे हो जहाँ पे बहुत डर्ट है, पब्लिक मतलब प्रॉपर टॉयलेट सिस्टम वगैरह नहीं, कोई आपके घर पे आएगा रिलेटिव नहीं, बोलेंगे अरे ये तो कहाँ पे रहते हैं, हम तो ऐसी जगह पे नहीं जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली रिलेशनशिप्स बिगड़ते जाते हैं. अंडरस्टैंडिंग, सो दीज आर सम ऑफ द इम्पोर्टेंट फैक्टर्स नेसेसरी टू डेवलप अ गुड रिलेशनशिप विद अदर्स, मीन्स टू डेवलप सोशल हेल्थ. द नेक्स्ट फैक्टर विल डिस्कस दैट इज क्राइम. सी आजकल लोगों में ट्रस्ट फैक्टर कम है क्योंकि क्राइम बहुत बढ़ रहे हैं. Now, recently it is happening and especially in this corona pandemic, it is happening ke achhe achhe societies, bade bade ghar, yeah, it's not only achhe societies, bahut jagah pe robbery ho raha hai, murder ho raha hai, kidnapping ho raha hai, kyunki people are jobless and they are finding such bad ways to earn money. So then aise area mein agar aap reh rahe ho jahan pe crime bahut zyada hote, to automatically you don't have trust on anybody. तो आपके रिलेशनशिप लोगों के साथ कम होते हैं एंड अल्टीमेटली द सोशल हेल्थ गेट्स अफेक्टेड. ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट यू शुड हैव रिस्पेक्ट टुवर्ड्स अदर्स, राइट? इट्स नॉट ओनली दैट यू शुड रिस्पेक्ट द एल्डर्स, यू शुड रिस्पेक्ट द यंगर वन ऑल्सो देन यू. इफ समवन इज सेइंग द ट्रूथ, इफ समवन इज ट्राइंग टू बी गुड टू यू, यू शुड रिस्पेक्ट देयर फीलिंग्स, राइट? तो इफ यू गिव रिस्पेक्ट You earn respect, क्योंकि respect is never bought, कभी खरीदा नहीं जा सकता, वो हमको earn करना पड़ता है. Are you understanding? तो यहाँ पे if you give respect to others, if you have a good behavior, automatically you develop very good relationship with others and that develops our social health. Next factor, one of the very important factor, how do you utilize your time, or you can say here time management. ऑब्वियसली जो एल्डर्स है, दोज हैव एम्प्लॉयमेंट, जॉब को जाते हैं, बट एट द सेम टाइम वी आर अ सोशल एनिमल, वी लिव इन अ सोसाइटी, तो हमारे सोसाइटी में हमारे फ्रेंड्स हो, रिलेटिव्स हो, नेबर्स हो, उनके कुछ फंक्शंस है, तो वी शुड टेक आउट अ टाइम स्पेशली टू गो इन देयर फंक्शंस ऑल्सो, क्योंकि जब तक आप किसी और के फंक्शंस में पार्टिसिपेट नहीं करोगे, आपके जब फ्यूचर में फंक्शंस होंगे कोई नहीं आएगा. आई अंडरस्टैंडिंग? तो यू शुड हैव अ सोशल रिलेशनशिप By having a proper time management. हमेशा ये reason नहीं दे सकते रहे, मुझे job है, मुझे ये है, मुझे वो है, मैं नहीं आ सकता, ये नहीं कर सकता. Got it? So you should have a proper time management. Then how do you spend time with your peer group? Now peer group means the friends group in short, I can say. Okay? Now you all are at this age कि you are really surrounded with number of friends. Even though due to corona you are taking online lectures, but still we are surrounded with our friends. So how you spend time with your friends? Do you always give them a good advice? Or do you stop them from doing the bad things? Ye company bhi decide karti hai ki social health hamari kaise hogi. Agar aap kisi aise ke saath dosti kar rahe ho jiska social status bahut damaged hai. अब सोशल स्टेटस डैमेज है मतलब चोरी करने वाला है, मम्मी पापा से झूठ बोलता है, लेक्चर्स बंक करके बाहर घूमता है, ऐसे के साथ अगर आपने दोस्ती की तो लोग आपकी तरफ भी वैसे ही देखेंगे, राइट? दे विल हैव द सेम काइंड ऑफ ओपिनियन अबाउट यू, अरे ये इसके साथ रहता तो ये भी वैसा है, तो ऑटोमेटिकली योर सोशल हेल्थ गेट्स डैमेज. इसीलिए योर पीयर ग्रुप ऑल्सो डिसाइड्स योर सोशल हेल्थ. आप किन लोगों के साथ रह रहे हो, पीयर ग्रुप. ओके, नेक्स्ट, व्हेन यू आर अलोन दैट टाइम ऑल्सो हाउ डू यू स्पेंड योर टाइम. अकेले हो तो ठीक है, फाइन, यू यूटिलाइज सम टाइम फॉर योर सेल्फ, यू शुड कॉल योर रिलेटिव्स सो दैट यू विल मेंटेन अ रिलेशन इवन दो यू आर डिस्टेंट. दूर होके भी अच्छे रिलेशनशिप मेंटेन कर सकते. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग विच इज नीडेड टू डेवलप अ गुड सोशल हेल्थ इज चेंजिंग वंस ओन बिहेवियर विथ रिस्पेक्ट टू चेंजिंग सोसाइटी. मेन इज चेंजिंग वंस ओन बिहेवियर. हमें हमारे खुद के बिहेवियर पे प्रॉपर कंट्रोल होना चाहिए. सी इट हैपेंस कि बहुत बार हम सही होते हैं बट हमारे एल्डर्स भी गलत नहीं होते.
मतलब हम दोनों अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे करेक्ट होते हैं, बट स्टिल वी हैव टू लिसन टू देम. ये चाहिए हमें. अगर हम ऐसा करेंगे, एंड आई एम सेइंग समटाइम्स, नॉट ऑल द टाइम्स, मीन जहां पे सही हो, बट स्टिल हमारे एल्डर्स भी हमें कुछ चीजें बता रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, सपोज एट दिस एज, स्पेशली 9-10 स्टैंडर्ड के बाद, हमें फ्रेंड्स का थोड़ा ज्यादा अट्रैक्शन होता है रादर देन फैमिली. एंड देन किसी के घर वाले बहुत ही ज्यादा फ्रीडम देते हैं. फॉर एग्जाम्पल, तुम्हारा एक्स वाई जेड फ्रेंड है, उसको घर में बहुत फ्रीडम है, उसको मूवी देखने जाने देते हैं, उसको मॉल्स में अकेला घूमने जाने देते हैं. ओके, बट तुम्हारे घर में शायद नहीं करते. अब तुम्हें लगता है कि अरे उसके घर वाले कैसे फ्रीडम दे रहे, मेरे घर वालों ने भी देना चाहिए. तुम तुम्हारी जगह पे सही हो, यू करेक्ट, कि यू शुड ऑल्सो गेट अ फ्रीडम. यू आर अ ग्रोन अप किड नाउ, सो यू कैन गो आउट एंड हैंग आउट विद योर फ्रेंड्स. बट तुम्हारे पेरेंट्स भी तो रॉन्ग नहीं है. क्यों नहीं भेजना चाहते वो खुद उनके साथ आपको घुमाने ले जा रहे हैं. ओके, बट आपकी जिद कि नहीं, आपके साथ तो मैं हमेशा जाता हूँ, मुझे मेरे फ्रेंड्स के साथ जाना. क्यों? थिंक इन अदर वे. दे केयर फॉर यू, दे डोंट वॉन्ट यू टू गो इन एनी ट्रबल, एंड दैट इज वाई दे आर नॉट अलाउिंग यू टू डू दिस थिंग्स. फाइन ना, एक एज के बाद, बड़े होने के बाद यही सब करना है. पेरेंट्स ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फ्रेंड्स? यू शुड हैव दैट काइंड ऑफ थिंग इन योर माइंड. तो सिचुएशंस के हिसाब से अपने बिहेवियर को बदलना सीखो. अगर ऐसा करोगे तो ही तुम्हारी सोशल हेल्थ अच्छी होगी, वरना ऐसे कितने तो बच्चे जिनकी अपने फैमिली के साथ ही बिल्कुल भी अच्छे रिलेशनशिप्स नहीं है. पेरेंट्स आर कंटिन्यूअसली ब्लेमिंग द चाइल्ड, ये हमारी सुनता नहीं सुनता नहीं, बिकॉज यू आर डूइंग दैट. सो जस्ट थिंक एट दिस एज व्हाट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू. यस, यू शुड हैव अ गुड सोशल हेल्थ. इसका मतलब ये नहीं सारी सोशल हेल्थ फ्रेंडशिप में ही दिखाओ. मतलब फ्रेंड्स ही सब कुछ है, घर वाले रिलेटिव्स या बाकी लोग जो बता रहे वो कुछ भी नहीं. यू शुड हैव दैट बिहेवियर. ओके, अपना बिहेवियर दूसरों के हिसाब से थोड़ा चेंज करना सीखोगे तो डेफिनेटली रिलेशनशिप अच्छे ही रहेंगे. हर जगह पे अगर जिद दिखाओगे तो ऑब्वियसली हर जगह पे रिलेशंस डैमेज होंगे. गॉट इट स्टूडेंट्स? सो आई थिंक वी हैड इनफ अबाउट द सोशल हेल्थ मीनिंग एंड द फैक्टर्स अफेक्टिंग द सोशल हेल्थ. ओके, फैक्टर्स अफेक्टिंग द सोशल हेल्थ. मैं इसको क्यों इतना हाईलाइट कर रही हूँ? अगला पॉइंट जो हम पढ़ने वाले हैं वो है फैक्टर्स डिस्टर्बिंग द सोशल हेल्थ. There are two different things. These are the factors affecting the social health. अगला है factors disturb, जिसकी वजह से हमारी social health जो अच्छी है वो disturb हो जाती है. यहाँ पे factors affect है मतलब हमारी social health ही अच्छी नहीं है, मतलब हमने किसी के साथ proper relationship maintain ही नहीं कर पाए. Okay, ये हो गया factors affecting. But factors disturbing means तुम्हारी social health अच्छी है, means आपकी relationship with others are good, but due to some reasons वो अचानक से damage हो गए. समझे? Okay. अब एक और शायद पॉइंट तुम्हारे माइंड में आ रहा होगा स्टूडेंट्स कि क्या है इतना इसमें डिस्कस करने जैसा. इट इज नीड ऑफ एन आर. आजकल लोग पैसे कमाने में इतना एंगेज्ड है कि खुद के बच्चों को टाइम नहीं दे पाते, या बच्चे अपने माँ बाप को टाइम नहीं दे पाते. इन बोथ द जनरेशन इट इज हैपनिंग. एंड समवेयर द सोशल हेल्थ मीन्स रिलेशनशिप. सिंपल वर्ड्स में सोशल हेल्थ मीन्स गुड रिलेशनशिप इज डैमेजिंग अ लॉट. समझ में आ रहा है? पैसा किसके लिए कमा रहे हो? अपने फैमिली के लिए कमा रहे हो और उसको ही टाइम नहीं दे पा रहे हो, देन व्हाट इज द यूज ऑफ दैट मनी? अंडरस्टूड? दैट इज व्हाई ये टॉपिक दिखने में बड़ा सिंपल है, बट एक्चुअली इट इज अ वेरी बिग इश्यू नाउडेज. कैसे? अभी जब हम फैक्टर्स डिस्टर्बिंग पढ़ेंगे यू विल अंडरस्टैंड. बट उससे पहले आई होप नो डाउट इन दिस. तो डेफिनेशन एंड द फैक्टर्स अफेक्टिंग. वन मोर थिंग, द फैक्टर्स अफेक्टिंग द सोशल हेल्थ ये सिलेबस में से ओमिट हो गया, बट स्टिल इट्स सो इजी that you can write it. But one thing, factors affecting अलग है and factors disturbing अलग है. जो factors disturbing है वो omit नहीं हुआ है, तो वो अच्छे से focus करो, अच्छे से ध्यान. So I hope students you all are having a good social health. Means you are having a good relationship with your family. सबसे पहला family के साथ जिसके अच्छे relationships है, definitely उसके बाहर वालों के साथ relationship अच्छे ही होंगे. जो family के साथ good health नहीं maintain कर सकता, बाहर वालों का पूछो मत. So, the next point is factors disturbing social health. Now, factors disturbing the social health में हमको तीन factors study करने हैं. पहला, mental stress. Second, addiction.
and third, incurable diseases. देखो, again I tell you, factors disturbing means ये जो person है, जो भी X, Y, Z person है, उसकी social health बहुत अच्छी थी. अब social health अच्छी थी मतलब उसके लोगों के साथ relations बहुत अच्छे थे. बट अचानक से इन तीनों में से किसी एक फैक्टर की वजह से उसकी सोशल हेल्थ डिस्टर्ब हो. ओके, तो लेट अस डिस्कस दिस फैक्टर्स. पहला है मेंटल स्ट्रेस. यू नो स्ट्रेस आजकल बहुत बढ़ रहा है. सो व्हाट आर द वेरियस रीजंस फॉर द स्ट्रेस? सबसे पहला रीजन इज कंपटीशन. एंड स्पेशली एट योर एज यू ऑल पुअर किड्स आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम अ लॉट, राइट? लॉट ऑफ कॉम्पिटिशन, मार्क्स लाने का कॉम्पिटिशन, रिजल्ट में फर्स्ट आने का कॉम्पिटिशन, फर्स्ट आने के बाद जॉब्स के यहाँ पे कॉम्पिटिशन, जॉब मिला भी तो भी उधर भी टारगेट कम्प्लीट करने का कॉम्पिटिशन. आई यू गेटिंग दैट? सो ड्यू टू लॉट ऑफ कॉम्पिटिशन पीपल आर डेवलपिंग मेंटल स्ट्रेस. ओके, एंड उसकी वजह से वो कॉम्पिटिशन को जीतने में लग जाते हैं एंड लोगों के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करना रह जाता है. समझ में आया? सो ऑटोमेटिकली जो पहले अच्छा था, लाइक ऐसा सुना होगा, अरे ये बहुत अच्छा था पहले, कितना बात वगैरह करता, अभी इसमें बहुत एटीट्यूड आ गया, देखता भी. इट्स नॉट लाइक दैट. शायद उसको कुछ स्ट्रेस है, बाबा उसको उसका कंपनी का प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, समथिंग इज देयर. ओके, सिंपल एग्जांपल, लाइक आप फ्रेंड्स हो, अब तुम्हारा एक फ्रेंड साइकिल पर से जा रहा है, तुम बाय वॉकिंग जा रहे हो, वो कुछ सोच में है कि अरे आज टीचर ने इतना सारा राइटिंग वर्क दिया, ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है. वो तुम्हारे साइड में से गया बट तुमको देखा नहीं, बिकॉज ही वॉज इन हिज थिंकिंग. उसने आपको देखा ही नहीं, बट आपको क्या लगता है, हाँ अभी बहुत एटीट्यूड दे रहा है ऐसा वैसा. नो, आर यू अंडरस्टैंडिंग? तो अल्टीमेटली क्या हो जाता है, फिर रिलेशनशिप थोड़ा सा डैमेज हो जाता है. सो अंडर मेंटल स्ट्रेस, द फर्स्ट रीजन फॉर द मेंटल स्ट्रेस इज कॉम्पिटिशन. सेकेंड रीजन, न्यूक्लियर फैमिलीज. नाउ स्टूडेंट्स, देर आर टू टाइप्स ऑफ फैमिलीज, ज्वाइंट फैमिलीज एंड न्यूक्लियर फैमिलीज. ज्वाइंट फैमिलीज जहां पे ग्रैंड पेरेंट्स, पेरेंट्स, चिल्ड्रन लिव टूगेदर. So even though parents are out for a job or due to any reason the parents are out, बच्चों को संभालने के लिए grandparents होते हैं. So children don't feel lonely. But nowadays joint families बहुत कम दिख रहे हैं. Nuclear family, जहाँ पे only parents live along with their kids. Okay? तो parents are out of the house throughout the day to earn money. Obviously for the kids only they are doing it. But जिनके लिए पैसे कमा रहे हैं उनको time नहीं दे पाते. And then they give them the facilities such as कंप्यूटर गेम्स, मोबाइल्स, टैबलेट्स एंड ऑल दैट, तो बच्चे उसी में लगे पड़े रहते हैं, तो किसी और के साथ सोशल हेल्थ रिलेशनशिप मेंटेन नहीं कर पाते. उससे क्या होता है, मींस दे डोंट हैव एनीवन टू शेयर देयर फियर और देयर फीलिंग्स और देयर इमोशंस विद अदर्स एंड दे गो अंडर अ मेंटल स्ट्रेस. ओके, नेक्स्ट रीजन, जेंडर इनइक्वालिटी. Now specially I would like to say this to the boys, those who are watching the video. See, अगर आपको sister है तो might be it is there. आजकल कम है but still, see, gender inequality मतलब boys and girls, ये जो gender है इसमें discrimination किया जाता है. Boys को mostly सारा freedom दिया जाता है, हाँ तू friends के साथ घूमने जा, तू डांडिया रात भर खेल, तू movies देखने जा, ये कर वो कर, but girls को restrictions. अब यहाँ पे equality inequality का main reason है कि गर्ल्स के साथ मोलेस्टेशन के चांसेस ज्यादा है, लाइक सेक्सुअल अब्यूज. ओके, उनके साथ कुछ बुरा ना हो बार, इसलिए एक्चुअली पेरेंट्स ये अलाउ नहीं करते. बट इस इनइक्वालिटी की वजह से एंड मोलेस्टेशन जैसे केसेस की वजह से, मोलेस्टेशन मतलब सेक्स अब्यूज, टीजिंग द गर्ल्स ऑन देयर बॉडी, दैट इज कॉल्ड बॉडी शेमिंग, या किसी के साथ जबरदस्ती करना, एंड ऑल दीस कंडीशंस आर हैपनिंग. So because of this, girls जो है उनमें बहुत सारा mental stress develop हो रहा है. पहले तो society में ये हरकतें होती है जिसकी वजह से, and they can't speak up to their parents also. It happens many times. Okay? They can't speak up to their parents also. कि parents, somewhere I feel that your child, your daughter should have that trust कि कल को बाहर किसी ने उसके साथ कुछ किया तो I am there with you. But यहाँ पे उल्टा होता है. कंसलर के तुमसे बात की मतलब तुम्हारी ही गलती है, तुम ही उसकी तरफ देख के हंसी होगी, तुम्हारा आज से सब कुछ बंद. फाइन, ये कुछ फिर गर्ल्स सब अपने आप सहन करते रहते हैं किसी के साथ बोलते हुए. एक्चुअली दिस शुड नॉट बी देयर. मेंटालिटी कहीं ना कहीं चेंज करना बहुत जरूरी है ताकि गर्ल्स शुड फील सेफ. एंड आई एम नॉट टॉकिंग ओनली फॉर द गर्ल्स, मोलेस्टेशन बॉयज के साथ भी होता है, इट्स नॉट ओनली विद द गर्ल्स. जमाना बदल रहा है तो सब बदल रहा है.
बट स्टिल इन बोथ द जेंडर्स अगर किसी के साथ भी मोलेस्टेशन हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, आर यू गेटिंग दैट, तो बॉडी अब्यूज हो रही है, तो देन फैमिली शुड हैव दैट सपोर्ट. तो बचपन से ये एक्चुअली सिखाना चाहिए, योर पेरेंट्स शुड बी योर फ्रेंड्स फर्स्ट एंड देन दे शुड बी योर पेरेंट्स. दैट्स व्हाट आई फील. तो आई होप सबके घर में ऐसे गुड रिलेशनशिप मेंटेन हो रहे हैं. एंड सेकेंड थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू, ठीक है फाइन, घर वाले थोड़ा स्ट्रिक्ट है, आप उनसे ओपनली बात नहीं कर सकते हो, तो किसी के साथ तो शेयर करो, डोंट कीप इट विथ यू. क्योंकि क्या होता है ना, मेंटल स्ट्रेस बढ़ता जाता है तो या तो कोई सुसाइड कमिट कर लेता है, या वो घर में ना डर के मारे घर में नहीं बताते, कोई और उसका डिसएडवांटेज लेता है. सो डोंट डू लाइक दैट. आप फैमिली के साथ शेयर नहीं कर सकते हो तो कोई एक तो इंसान हमारी लाइफ में जरूर ऐसे होता है जिसके साथ हम ये मेंटल स्ट्रेस डिस्कस करके रिलीफ ले सकते, कोई तो सोल्यूशन निकाल सकते. ओके, जेंडर इनइक्वालिटी में ये एक एग्जांपल हुआ कि चलो स्पेशली पेरेंट्स आर लिटिल बिट मोर वरीड अबाउट द गर्ल चाइल्ड टू अवॉइड दिस थिंग्स, बट अदर थिंग्स आर ऑल्सो देयर, लाइक बॉयज को थोड़ा ज्यादा फैसिलिटीज मिलता है, गर्ल्स को कम मिलता है, ऐसा नहीं होना चाहिए. बिकॉज ऑफ सच थिंग्स मेंटल स्ट्रेस डेवलप्स. ओके, एंड जब कोई स्ट्रेस में चला जाता है, प्रेशर में चला जाता है, तो ऑटोमेटिकली द पर्सन स्टार्ट बींग लोनली, अकेला रहना पसंद करता है, सोशल हेल्थ की वाट लग जाती है. समझ में आया? ओके, सो अचानक से मेंटल स्ट्रेस की वजह से वो बाकियों के साथ बात करना वगैरह बंद कर देता है, तो सोशल हेल्थ डिस्टर्ब हो जाती है. सेकेंड वन विल टॉक अबाउट एडिक्शन. ओके, एडिक्शन, परफ्यूम के बारे में बात नहीं कर रही मैं यहाँ पे. एडिक्शन मीन्स बैड हैबिट्स सच एज अल्कोहलिज्म, स्मोकिंग, ड्रग अब्यूज, ड्रग्स वगैरह लेना, राइट, हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो नर्वस सिस्टम को डैमेज करते हैं. तो ऐसी चीजों की आदत लगने के पीछे रीजंस क्या है? सबसे पहला रीजन पीयर ग्रुप प्रेशर. फॉर एग्जाम्पल 10th 12th स्टैंडर्ड तक मोस्टली हम हमारे नियर बाय एरियाज में, जहां पे हम रहते हैं वहां के नियर बाय एरियाज के स्कूल्स में कॉलेजेस में ही होते, तो फैमिली से ज्यादा दूर नहीं होते. बट आफ्टर 12th फॉर हायर डिग्रीज अगर हमको कहीं दूर जाके हॉस्टल्स में वगैरह रहना पड़ता है, या नॉट ओनली दैट बाहर के कॉलेजेस में जाना पड़ता है, तो वहां के जो फ्रेंड्स हैं, अगेन आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग, आप किसके संगत में रहते हो वो मैटर करता है आपकी सोशल हेल्थ कैसी हो. तो फॉर एग्जाम्पल यू गो इन सच अ क्राउड, यू गो इन सच अ ग्रुप जहाँ पे उनके लिए ये चीजें कॉमन है, स्मोकिंग करना एंड ऑल, बट आप लोग नहीं करते हो. ऑब्वियसली दीज आर गुड वैल्यूज टॉट बाय आर पेरेंट्स टू अस, ये अच्छे संस्कार है. बट किसी और के कहने से कोई हंस रहा, अरे तू स्मोकिंग भी नहीं करता, इस चीज का एक्चुअल में बोलो बुरा लगना चाहिए कि प्राउड फील होना चाहिए? सामने वाला हंस रहा है कि अरे तू स्मोकिंग भी नहीं करता, तो बाकी के डर, नहीं मुझे सब हंसेंगे, मैंने, मैं एक बार तो ट्राई करूंगा, और ट्राई करते करते आदत कब लग जाती पता नहीं. बट स्टूडेंट्स, इफ दिस थिंग विल हैपन टू यू, यू शुड फील प्राउड ऑन योर सेल्फ. सामने वाला जो हंस रहा है ना, उसको पलट के हंस के जवाब दो, थैंक यू सो मच, यू मेड मी फील सो प्राउड. तो बुरी आदतों की, बुरी संगत के हमेशा दूर रहोगे तो सोशल अच्छी रहेगी. क्योंकि जो अल्कोहलिक्स है, स्मोकर्स है, ड्रगिस्ट है, यू टेल मी विल द सोसाइटी हैव अ रिलेशनशिप विद देम? ऐसे लोगों के साथ कोई बात करना भी पसंद करता है? नहीं. तो यू हैव टू टेक अ डिसीजन व्हाट इज गुड फॉर यू. ओके, सेकेंड, एडिक्शंस आर डन एज अ स्टाइल स्टेटमेंट ऑल्सो. मतलब जो हाई क्लास सोसाइटीज है वहां पर डिस्कशन होता है, Which brand do you consume of the cigarette or the alcohol? मतलब अरे you take only 1000 rupee वाला smoke, I take 2000 rupee वाला. ये क्या है? Style statement के लिए consume करना? Not good. Set your style statement in respect to the good things, not for such bad things. Okay. Next is imitating the elders. बड़ों की copy करना. इमिटेटिंग एल्डर, इस घर में होते हैं कुछ लोग जो अल्कोहल वगैरह कंज्यूम करते हैं लेकिन चुप के, ताकि छोटे बच्चे ना देख ले और उनको आदत ना लग जाए. मतलब कहीं ना कहीं पता है ना ये बुरा है तो क्यों करना है, बट स्टिल ओके. अब वो छोटा बच्चा जो है घर में, मतलब घूम फिर के उसी कमरे में जाएगा जहाँ पे छुप छुप के चल रहा दारू वगैरह. अब उसको बड़ा वाला, फिर वो बच्चा जाएगा तो बोलेगा ये क्या है, राइट, तो वो डांटेंगे, सीधा डांटेंगे, ये गंदा है जा बाहर. फिर वो बाहर जाने रूम से वापस टर्न करेगा, बोलेगा गंदा है तो आप क्यों ले रहे हो, नो आंसर फॉर दैट. ओके, उसको डांट डपट के मारे, फटका लगा के बोलेंगे दोबारा ऐसा मत पूछो. फाइन, तुमने उस दिन के लिए उस बच्चे को
शांत कर दिया, बट वो कहीं ना कहीं उसके माइंड में ये है क्या, अगर ये बुरा है तो ये लोग क्यों ले रहे हैं, मुझे क्यों नहीं लेने दे, हजारों सवाल बट उसको कोई आंसर नहीं। अब वही बच्चा बड़ा होगा, बाहर हॉस्टल में जाएगा, पीयर ग्रुप प्रेशर में आएगा, उधर उसको टीज करेंगे, अरे तू लेता नहीं, ले ट्राई कर, फिर वो कहीं ना कहीं सोचेगा अरे मेरे घर वाले में भी चलता है तो मैं क्यों नहीं एक बार ट्राई करूं, एंड ऐसे करते करते बैड हैबिट्स लग जाते हैं। ओके, बट समवेयर इट्स नॉट गुड। If your elders are not understanding it, you make them understand, and still if they don't understand, forget it, but you never go on this path. Okay, students? So these are some of the reasons that the person undergoes addiction and finally the social health gets damaged. One more again, mental stress. Yes, kuch log bolte hai mera stress hai, bahut pareshani hai, bahut problem hai, iske liye addiction, daru agar apna shuru kar. Now you tell me, daru peene se जो भी प्रॉब्लम है लाइफ का वो खत्म होने वाला है क्या? उल्टा और बढ़ेगा, यू विल बी बैंकरप्ट, क्योंकि इसके एक बार आदत लग गई तो सारे पैसे और जो कम पड़ रहे वो इधर चले जाएंगे। समझ में आ रहा है? सो मेंटल स्ट्रेस, अंडरगोइंग एडिक्शंस विल कंप्लीटली डैमेज योर सोशल हेल्थ, विल कंप्लीटली डिस्टर्ब योर सोशल हेल्थ। एंड द लास्ट इज इनक्यूरेबल डिजीज। अच्छा खासा इंसान है लेकिन उसको अचानक से डिजीज हो गया, लेप्रसी। It is a very severe skin infection, okay? या हो गया उसको tuberculosis, TB, या किसी को AIDS हो गया। अब students, AIDS बुरी आदतों से ही होता है, ऐसा नहीं है। You don't know, accident हो गया, blood चढ़ा दिया, लेकिन जिसका blood transfuse किया वो AIDS affected person था, doctors की गलती हो गई, ऐसा blood आपको चढ़ा दिया, हो गया आपको AIDS। Are you getting that? So these are the incurable disease, and जो लोगों को ऐसे disease होते हैं, obviously society maintains a distance from such people. अभी लेटेस्ट एग्जांपल ले लो कोरोना, इनक्यूरेबल नहीं है एक्चुअली कोरोना, कोरोना क्योर होता है, बट स्टिल सिर्फ पता चलने दो इसको कोरोना हो गया, लोग 100 मीटर दूर भाग जाएंगे। गेटिंग दैट? तो कोई आपसे रिलेशन मेंटेन नहीं करना चाहेगा, एंड अल्टीमेटली योर सोशल हेल्थ विल गेट डिस्टर्ब। इंक्रीजिंग ओल्ड एज होम्स, यस वृद्धाश्रम बढ़ रहे हैं, दैट इज ऑल्सो डिस्टर्बिंग द सोशल हेल्थ। जिन माँ बाप ने जिंदगी भर हमारे लिए स्पेंड किया सब कुछ, उनके बारे में ना सोच के, ऐसे माँ बाप को लोग आई डोंट अंडरस्टैंड कैसे वृद्धाश्रम में छोड़ के आते, व्हाट विथ देयर फीलिंग्स, सो दे फील लोनली, देयर सोशल हेल्थ गेट्स डिस्टर्ब। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स? सो इन द टुडेज लेक्चर वी डिस्कस्ड अबाउट डेफिनेशन ऑफ सोशल हेल्थ, फैक्टर्स अफेक्टिंग द सोशल हेल्थ, एंड द फैक्टर्स डिस्टर्बिंग द सोशल हेल्थ। ओके, आई होप यू अंडरस्टूड टिल हियर। Soon I will send you the notes of this chapter, and in the next lecture we'll finish this chapter also. जब मैं ये notes भेजूंगी, you have to write it in the notebook and you have to read it also. Okay, students? Thank you.